अगर आप खांसते-खांसते तंग आ चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए, ये पूरी ज़रूर देखिएगा। अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो आज मैं एक ऐसी होम रेमेडी लेके आ गई हूँ अमरूद से रिलेटेड, जो कि है भुने अमरूद की। आप एक अमरूद लें, जैसे कि आप जानते हैं विंटर्स स्टार्ट हो चुकी हैं, बहुत अच्छे अमरूद आने स्टार्ट हो गए हैं। तो अमरूद लें, उसे अच्छे से वॉश करें, कपड़े से क्लीन कर लें और इस तरह आग पर भून लें। और इस पर पिंक सॉल्ट और ब्लैक सॉल्ट कोई भी डालकर आप इसे खा सकते हैं। आपको बस इसे गुनगुना खाना है, पूरा ठंडा करके नहीं खाना। तो ये क्या फ़ायदा करेगा ना, आपकी पुरानी से पुरानी खांसी आपकी ठीक कर देगा, चाहे वो नई खांसी हो, सूखी खांसी हो, सब ठीक कर देगा। आपको दिन में एक ही अमरूद खाना है। और साथ ही हम खांसी के साथ साथ ना, ये आपके लीवर को भी अच्छा करेगा, आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट करेगा, आपका वेट लूज़ भी करेगा और भरपूर फाइबर की वजह से ये आपका डाइजेशन बहुत ही अच्छा कर देगा। अगर आपको वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर। और ये अमरूद मैंने ओवन में भुने थे, जो कि बहुत ही अच्छे हो गए हैं।